We'll go. रेलगाड़ी चिकन जिसे भाई भी है मैं भी हूँ। ट्रेन में बैठ चुके हैं और हम कराची से लाहौर जा रहे हैं, तो आप कर देखते हैं पूरी फैमिली के साथ भाभी हुई है। गाड़ी बैटरी वाली ट्रेन है, की आवाज़ नहीं होंगी ये बेचारी। मैं तेरे पापे सोच गए। ये हमारी ट्रेन है, ये हमारी सस्ती फाड़ी हो रही है, फाड़ी हो रही है। मैं ट्रेन से बाहर आ गया, गिर रहा हूँ। गाइस को रंगी है यहाँ गाँव दराज से लोग आए हुए अपने प्यारों का ईद मना ले। क्या यार लोग दूर दराज से आए हुए अपने प्यारों में ईद मनाने के लिए। शायद अपनी दी गया हुआ है गाइस ट्रेन से देश लोग चल रहा है बनाली। गाइस ट्रेन से ज़्यादा तेज लोग चल रहे हैं। गाइस देखे पठान जी करें क्या गाइस टिकटॉकर स्पॉटेड के पास स्पॉटेड। ये देखें एक किसी किताब में लिखा हुआ नहीं। हाला फुल रेडिंग रोड नाता गाने मालिकपुर में जो भी चीज़ें जो देख रहे लेडीज है। लहरें आ गई टावर पहुंच गए। ट्रेवलिंग टू पंजाब। देखिए यहाँ गंदा रेट मार रहे, हालांकि बाल भी नहीं है। हेलो
गाइस को इसलिए दुआ करें। गाइस ये तो हमारे मोहल्ले का है, ये तो हमारे मोहल्ले का है। नहीं चाय वाले को पढ़ो। अच्छा ये हमसे मोहल्ले की गंदी वाला। गाइस ये तेरे में लड़के किस तरह कर रहे हैं? गाइस पूरा रंगी के स्टार जा रहे हैं। तेरे को देखा मारेगी मेरे। गाइस गंगा नदी बहरी, चाहे अपने पाप बोले। ये पंजाब की मुश्किल है, दो दरिया। कौन है? स्टेशन पे आ गए, हमें लेने नहीं आया। टायर पंचर हो गया, हम पंचर लगवाने जा रहे हैं। स्टेशन पे आ गए, बोले कि हमारी फैमिली हमारा इंतजार कर रही है। कितने दिनों बाद मिलेंगे उनसे? 15 साल 4 महीने 10 दिन। ट्रेन पटरी से उतर चुकी है और हमारा भी थोड़ा सूख चुका है पूरी तरह से। वो देखिए क्या बोलते उसको, कीलों के दरख्त लगे। गाइस रात बहुत हो गई, अब थक चुके हैं। इतना लंबा सफर किया हमने। खाने सो चुके हैं पूरी तरह से, अभी हम जाके सोएंगे। इसी बहाने यहाँ के मशहूर होटल में बैठे खाना खाएंगे। लाइक कर दें, यहाँ का मशहूर होटल है। सब्सक्राइब कर दें।